وقال الله تبارك وتعالى ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين. بھائی دوستو بزرگو, اللہ پاک نے اس دنیا میں ہم تمام کو پیدا فرمایا ہے اور اللہ پاک نے زندگی گزارنے کے لیے دین عطا فرمایا. اور دین کہتے ہیں اللہ کے احکامات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ادا کرنے کو دین کہتے ہیں. اور اللہ پاک کی طرف سے فیصلہ ہے, جو اس دین پر چلے گا اللہ پاک اس کو دنیا اور آخرت کی دونوں جہاں کی کامیابی عطا فرمائے. اگر دین سے ہٹ کر اپنی زندگی کو گزارے گا تو خود اللہ پاک قرآن پاک کے ذریعے سے بتلاتے ہیں, دین اسلام سے ہٹ کر اگر اس نے زندگی کو گزارا, وہ زندگی ہمارے یہاں قابل قبول نہیں ہے. جو زندگی قابل قبول نہیں ہوگی اس پر کوئی نتائج مرتب نہیں ہوں. ہاں اگر دینی زندگی ہے تو پھر اللہ پاک کی طرف سے وعدے ہیں. اگر آدمی دنیا میں یہ چاہتا ہے کہ اللہ پاک امن و امان کو قائم کر دے, اور ہر آدمی چاہتا ہے کہ دنیا میں چین سکون اطمینان راحتیں امن و امان برکتیں اللہ پاک دے, ارے وہ سب چاہتے ہیں کہ نہیں؟ سب چاہتے ہیں. اب قرآن اور حدیث کے ذریعے سے اللہ پاک نے ہم کو امن و امان کیسے آوے, برکتیں کیسے آوے, دنیا میں راحت چین سکون کیسے آ رہے, عزتیں کیسے ملے گی, اللہ نے قرآن پاک کے ذریعے سے ہمیں بتلایا. اور قرآن پاک کی بات حق ہے, یا ایھا الناس ان وعد اللہ حق, اے لوگو اللہ کا وعدہ حق. دنیا میں ہر آدمی چاہتا ہے کہ اللہ پاک ہمیں عزت کے ساتھ رکھے. اب ہمیں تلاش کرنا پڑے گا قرآن اور حدیث کے ذریعے سے کہ بھائی عزت کے ملنے کا معیار کیا ہے. آدمی جو مال, عہدہ, کرسی اور دنیا کی چیزوں میں عزت کو تلاش کرتا ہے, یہ اس کا دھوکہ. عزتوں کے مطابق اللہ پر فرماتے ہیں وللہ عزت ولرسولہ وللمؤمنین, عزت اللہ کے خزانے سے چلے گی اور نبیوں کے راستے سے مومنین کو اللہ پاک عطا فرمائے. اگر آدمی عزت کا دل دادا ہے تو اس کو اللہ کے احکامات اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنا پڑے, تب اللہ پاک اس کو عزتیں دیں. اگر آدمی یہ چاہتا ہے کہ اللہ پاک دنیا میں برکتیں دے, اور ہر آدمی چاہتا ہے کہ اللہ پاک کی طرف سے برکتیں ملے. اب اللہ نے جو قرآن پاک میں وعدہ فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ, اگر ایمان اور تقوی کے ساتھ زندگی کو گزارو گے تو اللہ کا وعدہ ہے اللہ پاک آسمان سے برکتیں اتاریں. برکتیں دکان میں نہیں, برکتیں زیادہ محنت کرنے میں نہیں, برکتیں دنیا کے ملکوں میں جانے میں نہیں, لیکن برکتوں کا تعلق جو اللہ نے قرآن اور حدیث کے ذریعے سے بتلایا ہے وہ تو ایمان اور تقوی والی زندگی ہے. جب آدمی کی زندگی میں ایمان اور تقوی ہوگا
तो बोलो अल्लाह पाक क्या देंगे, बरकत क्या देंगे, बोलो बरकत अता फरमा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के अंदर एक सहाबी रसूल थे जिनका नाम मिकदार इब्ने अस्वद है। वो इस सिंजा के तकाजे में जा रहे थे, दरमियान के अंदर दो चूहे नजर आए, आपने उनमें से एक को पकड़ लिया। अब ये बात सोचते हैं कि दुनिया में चूहे इंसानों को नफा नहीं देते बल्कि नुकसान पहुंचाते। अगर अनाज की गोडाउन में डाल दो या कपड़े की दुकान में अगर कोई चूहा आ जावे तो बोलो क्या होगा, अरे बोलो नुकसान। लेकिन चूंकि दीन में ईमान है और तकवा है और अल्लाह पाक का वादा है, हम तुमको बरकतें अता फरमाएं। अब उन्होंने चूहे को पकड़ लिया, अगर ये नर है जो पकड़ा गया तो दूसरा मादा है, और अगर ये भाई है तो दूसरा उसका और भाई है। अब जब चूहा पकड़ा गया तो वो जो दूसरा चूहा है जुबान हाल से बोल तो नहीं सकता है, लेकिन अपने हाल से खड़े रहकर इंतजार में रहा कि मेरे भाई को छोड़ दो। मिकदार इब्ने अस्वद ने नहीं छोड़ा। अब ये चूहा अपने बीन सुराख में अपने घर गया और सोने का एक सिक्का लेकर आया। पहले जमाने में चूंकि आदमी भी ओरिजिनल थे और इनके आमाल भी ओरिजिनल थे तो उस वक्त के रुपये और पैसे सोने और चांदी में चलते। आजकल तो बोलो कागज के ऊपर अगर हुकूमत का सिक्का लग गया तो ये नोट हो गई, और अगर रात को 12 बजे ऐलान हो गया तो ये वापस कागज का टुकड़ा हो गया। अरे बोलो ऐसा ही है, पहले ऐसा नहीं। पहले दिरहम और दीनार सोने और चांदी के सिक्कों को कहते थे। अभी जाकर एक सोने का सिक्का लेकर मिकदार इब्ने अस्वद के सामने रख दिया। किसने? अरे बोलो। अब खड़ा रहा, अपनी जुबान हाल से कहने लगा छोड़, लेकिन मिकदार इब्ने अस्वद ने नहीं छोड़ा। तो ये चूहा दोबारा है, अल्लाह पाक ने चूहे को भी समझ तो अल्लाह ने दी है ना, क्या कुछ ना कुछ मान दे दिला कर भी अपने भाई को छोड़ाना पड़ेगा। ये दूसरी मर्तबा बीन में गए, सोने का सिक्का लाकर रख दिया। अब इंतजार में खड़े हैं, अब मेरे भाई को छोड़ दो, नहीं छोड़ा। ये तीसरी मर्तबा, चौथी मर्तबा, 16 मर्तबा गए और 16 सोने के सिक्के लाकर रख। अब इंतजार में खड़ा है कि अब तो मेरे भाई को छोड़ो, लेकिन मिकदार इब्ने अस्वद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने नहीं छोड़ा। ये 70वीं मर्तबा गया और सोने का सिक्का और फटी हुई थैली लेकर आया कि अब मेरे पास कुछ भी नहीं, जो कुछ है वो सब के सब तुम्हारी नजर कर दिया। जब मिकदार इब्ने अस्वद को यकीन आ गया कि अब इसके पास कुछ भी नहीं है तो इन्होंने इनके भाई चूहे को छोड़ दिया, दोनों खेलते कूदते चले। अब चूंकि जिंदगी में तकवा है, क्या है बोलो, तो तकवा तो इजाजत नहीं देगा हादा मिन फजले रब्बी करके अपने घर में जा रहा, अल्लाह का फजल हो गया। अरे बोलो ऐसा नहीं। ये गए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में और जाकर पूरा वाकया पेश किया। पूरी कारगुजारी होने के बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये अल्लाह की तरफ से तुमको रोजी दी गई है, अब उसको इस्तेमाल कर लो। वलव अन्न अहल अल-कुरा आमनू वत्तकौ लफतहना अलैहिम बरकातिन मिनस समा, आसमान से बरकत आएगी। दुनिया के लोग कहेंगे कि चूहा इंसानों को नुकसान पहुंचाएगा और अल्लाह चाहे तो नफे की शक्ल को अल्लाह पाक नुकसान में बदल दे और नुकसान की शक्ल को अल्लाह पाक नफा दे। ऐसे दुनिया की बहुत सी चीज, अगर हम ये चाहते हैं कि आपस की मोहब्बतें हों, आज बोलो आपस की मोहब्बतें हैं, भाई भाई में नहीं, मियां बीवी में नहीं, पड़ोसी पड़ोसी में नहीं,
रिश्तेदार रिश्तेदार बने। अब हम चाहते हैं कि आपस की मोहब्बत कायम हो, तो हमें कुरान और हदीस को देखना पड़ेगा और उसके मुताबिक अपनी जिंदगी को बनाना पड़ेगा। अब कुरान पाक के अंदर ये है, इन्नल्लज़ीना आमनू वामिलु स्वालिहात सयजअलु लहुमुर रहमानु वुद्दा। ईमान और अमल स्वालिहात के साथ जिंदगी को गुजारेंगे तो अल्लाह पाक का वादा है, अल्लाह पाक इनकी मोहब्बतों को कायम फरमाएंगे। तो नियत करो इंशाअल्लाह आज के बाद पूरी जिंदगी ईमान और अमल स्वालिहात के साथ गुजारें। अब अल्लाह पाक का हुक्म है, क्योंकि दीन अल्लाह पाक ने जो दिया है वो कामिल और मुकम्मल दिया है, और दीन पर दुनिया और आखिरत की जिंदगी के बनने का वादा अल्लाह ने फरमाया है। लेकिन उस दीन पर नहीं जो दीन कुरान और हदीस और किताबों में है, बल्कि वो दीन अल्लाह पाक देखना चाहते हैं इंसानों की जिंदगी में। इसीलिए अल्लाह पाक ने कुरान पाक में हुक्म दिया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदखुलु फिस्सिल्मि काफ्फा, ईमान वाले पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाए। बोलो ये किसका हुक्म है? अरे बोलो किसका हुक्म है? अल्लाह का हुक्म। अल्लाह ने हम तमाम को हुक्म दिया है ए मुसलमान पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाए। या अय्युहल्लज़ीना आमनु, हम सब ईमान वालों को कौन कहता है? उदखुलु फिस्सिल्मि काफ्फा, पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। अब इस्लाम पांच चीजों के मजमूए का नाम है। सिर्फ नमाज इस्लाम नहीं है, मजाक भी कहते हैं नहीं, अरे भाई कुछ भी हो जाए, लेकिन अपने तो बहुत पक्के नमाज ही है, लेकिन बाकी अरे भाई कुछ भी हो जाए, लेकिन अपने कभी झूठ नहीं बोलते। आज लोग बोलते हैं एक आदत होती है उस पर अपनी जिंदगी के मेयार को चला जाए, नहीं, बल्कि पांचों मजमूए का नाम इस्लाम है और अल्लाह का हुक्म है पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। पांच चीजें क्या है? एक तो ईमानिया, आमंतु बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही व यौमिल आखिर والقدر خيره وشرطه من الله تعالى والمعاص بعد الموت, इन तमाम चीजों पर ईमान लाना। दूसरी, हमारी इबादत की लाइन सही हो, और इबादत में क्या क्या है बोलो? नमाज, रोजा, ज़कात, हज, फराइज, वाजिबात, सुन्नत, मुस्तहबात और आदात, ये सब के सब इबादत। तीसरा, हमारे मामलात की लाइन सही हो, आपस का लेन देन, अगर कोई आदमी सच्चाई के साथ, अगर कोई आदमी कारोबार करता है, मामला कारोबार करता है, लेकिन बोलो कैसे करेगा? सच्चाई के साथ। अगर उसने सच्चाई के साथ कारोबार कर लिया तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से बशारत है कि सच्चा ताजिर कयामत के मैदान में अंबिया, सिद्दीकीन और शहदा के सब में खड़ा कर दिया जाएगा। हमारा मामला सही होना चाहिए। जरीर इब्ने अब्दुल्ला एक सहाबी रसूल है, उन्होंने अपने गुलाम को यूं कहा कि भाई घोड़ा खरीद करके लाओ। तो मार्केट में गए और 300 रुपये में घोड़ा खरीद करके लाए। जब वो घोड़ा खरीद करके लाए गुलाम, तो पूछा जरीर इब्ने अब्दुल्ला ने कि कितने का है? बोले 300 रुपये। आपस की रजामंदी से तय हो गया, उसके बावजूद भी आपने कहा कि उसके मालिक को बुला के लाओ। आगे मालिक को बुला कर लाए, मालिक को पूछा पर ये घोड़ा, बोले मैंने 300 रुपये में बेच दिए। गुलाम भी मौजूद है, देने वाला भी मौजूद है, और जब कोई रजामंदी से आपस के अंदर बेवशिरा करते हैं तो शरीयत उसको इजाजत देती, नाजायज की बात नहीं। जरीर इब्ने अब्दुल्ला कहने लगे, अगर मैं तेरे घोड़े की कीमत के 400 रुपये दू, ये कितने का हुआ था? अरे बोलो 300।
और दुनिया में के होने के बाद भी हम लोग क्या करते हैं? आप लोग कैसा नहीं करते, हम सूरत वाले करते हूँ, आप लोग तो सब जुने बगदादी हो, यानी पूरा भावता के होने के बाद अगर इसने 5,280 रुपए का बिल बनाया तो हम क्या कहेंगे? 5,000 रुपए ले लो। अगर वो ऐसा करते हैं कि 280 रुपए कम ले, अब उनको ताज्जुब हुआ कि हमने 300 रुपए का किया है और ये यूं कहते हैं कि तेरे घोड़े की कीमत में 400 रुपए दो। अरे कभी कोई बढ़ाएगा? उसने कहा जैसा मैंने तो दे दिया है 300 रुपए में, लेकिन अगर आप 400 देना चाहो तो ठीक। जरीन इब्ने अब्दुल्ला ने कहा अगर मैं तेरे घोड़े की कीमत 500 रुपए दू, अब इनको ताज्जुब कि मैंने 300 में बेचा है, हम नहीं करते बच्चे तो बढ़ाते ही रहते। फिर आगे चल के कहा अगर तेरे घोड़े की कीमत में 600 रुपए दे दू, इनको ताज्जुब हुआ कि दो घोड़े की कीमत हो गई ना, 300 का दिया आप 600 दे रहे एक ही घोड़े की। अगर तेरे घोड़े के 700 रुपए दे दू, नतीजा ये हुआ कि 800 रुपये कीमत देकर उसको रवाना किया। अब वो जो गुलाम था, अब गुलाम पूछेगा तो खरे ना, अरे बोलो क्या पूछेगा कि मैंने 300 रुपये रजामंदी से दे करके लाया और तुमने 800 रुपये दे दिए। तो जरीन इब्ने अब्दुल्ला कहने लगे घोड़ा इस किस्म का था कि इसकी मार्केट वैल्यू 800 रुपये है, वो बेचारा मजबूरी में या फिर जरूरत पर या किसी वजह से तुमको दे दिया, लेकिन उनके मामला की बात है, अगर इसको मैं कम दे देता उसको पता नहीं था। और वो जो बोला वो बाजे मतलब आदमी पकड़ लेता है ना कि भाई 1,00,000 रुपये का मकान है और किसी ने कहा कि 75 अच्छा रहा लोबाना 500 नहीं। इसलिए हमारी तीसरी लाइन मामला की है, चौथा हमारा माशरत सही होनी चाहिए, आपस का रहना सहना, बीवी के साथ कैसा, बच्चों के साथ कैसा, माँ बाप के साथ कैसा। कुरान ने यहां तक फरमाया वला तकुल लहुमा उफ्फ वला तनहरहुमा, माँ बाप को उफ कर न कहो, माँ बाप को झिड़को नहीं। तो क्या करेंगे? रब्बिर हमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ऐ अल्लाह जैसे हमारे माँ बाप ने बचपन में हमारे साथ रहम का मामला किया, ऐ अल्लाह तू भी इनके साथ रहम का मामला कर। बच्चों को हुक्म है कि अपने माँ बाप को सतावे नहीं बल्कि माँ बाप को दुआएं दे, रब्बिर हमहुमा ऐ अल्लाह इन दोनों के साथ रहम का मामला कर। कुरान में अल्लाह पाक ने कहा कि वला तकुल लहुमा उफ, अपने माँ बाप को उफ तक न कहो। बहुत साल पहले किसी ने कहा, एक इमाम साहब थे असर की नमाज पढ़ा कर निकले तो बाहर जाकर देखा तो एक बाप उसकी पिटाई उसका बेटा कर रहा, यानी बेटा अपने बाप की पिटाई कर रहा। अभी सब जल्दी से दौड़े और बेटे को कहा बेटी तो क्या करना है, क्या कर रहा है, जल्दी से उसको छुड़ाने के लिए गए तो बाप ने कहा हाफिज साहब मेरे को पिटाई करने दो और उसको मारने दो, वो भले मेरे को मारे, क्यों? इसलिए कि मैंने भी अपने बाप की पिटाई की है। अगर दुनिया में किसी अमल का बदला जल्दी से दुनिया में मिल जाता है तो जो मामला औलाद ने अपने वालिद के साथ किया उसकी औलाद उसके साथ ऐसा ही मामला करेगी। ये हमारे माशरत माँ बाप के साथ, पड़ोसी के साथ, रिश्तेदार के साथ, खानदान के साथ कैसे रहना। और पांचवा हमारा अखलाकिया, इन पांचों के मजमूए का नाम दीन है और वो दीन अल्लाह पाक हम तमाम की जिंदगी से चाहते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्म काफ्फा, ईमान वाले पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। तो मैं और आप नियत करें कि इंशाअल्लाह आज से पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाएंगे। अरे नियत करो इंशाअल्लाह। कैसे होंगे? इसमें दो बातें हैं,
एक तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के अंदर उमूमी ईमान की लाइन की मेहनत थी। जब ईमान जितनी मजबूती होगी और ईमान में जितनी ताकत बढ़ेगी, अल्लाह पाक उसको अमल करने की तौफीक अता फरमाएगी। ना झूठ नहीं बोलेगा, फिर मस्जिद में उल्टे पैर से दाखिल नहीं होगा, फिर ये उल्टे हाथ से पानी नहीं पिएगा, जैसे ही मुंह तक लगाया ऑटोमेटिक ब्रेक लग जाएगी। माने मरतबा होता है ना कि आदमी इस्तिंजा करने के लिए गया और कभी कभी भूल से सीधे पैर से दाखिल होना चाहेगा, फौरन ब्रेक लग जाएगी। क्यों? इसलिए कि पूरी जिंदगी उल्टे पैर से दाखिल हो। अगर हमने ये तय कर लिया कि हमें पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल होना है, तो हमको पहली बात यह है कि ईमान के ऊपर मेहनत करनी पड़ेगी और अल्लाह उसके रसूल की बतलाई हुई बातों पर पूरा यकीन करना पड़ेगा और उसके लिए मेहनत, उसके लिए कुर्बानी और उसके लिए दुआएं। एक सहाबी रजी अल्लाह तआला मस्जिद में बैठे हैं, अबू दर्दा रजी अल्लाह तआला, और बाहर से किसी ने आकर खबर दी, अबू दर्दा जल्दी से चलो, आपके मकान में आग लग रही। अबू दर्दा मस्जिद में बैठे हैं, कोई मशीन नहीं, कोई दूरबीन नहीं, कोई कैमरा नहीं। आजकल का आदमी यहां से मुंबई भी जाएगा तो अपनी फैक्ट्री को बोलो, अरे बोलो देखेगा कि नहीं। उस वक्त के अंदर ऐसे दूरबीन मशीन और ऐसे कोई आला नहीं थे। आने वाला खबर दे रहा है और ये बैठ कर अबू दर्दा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद में कह रहे, मेरे मकान को आग नहीं लग सकती। फिर दूसरा आदमी आया, अबू दर्दा जल्दी से चलो, महीने में आग लगी थी। कहने लगे, मेरे मकान को आग नहीं लग सकती। तीसरे साथी ने आकर खबर दी, आपने वही जुमला कहा। चौथे साथी आकर कहने लगे, अबू दर्दा महीने में आग लगी थी और लगते लगते आपके मकान के करीब पहुंचकर आग बुझ गई। अब बोलो, वो जो तीन और आपके कुछ शागिर्द बैठे थे, इनको ताज्जुब तो होगा ना, और क्या सवाल पैदा होगा कि बाहर से देखकर आने वाला आपको खबर दे रहा है और आप मस्जिद में बैठकर इतने यकीन के साथ कह रहे हो कि मेरे मकान को आग नहीं लग सकती। क्योंकि मेहनत की है। ताअल्लमनल ईमान सुम्म ताअल्लमनल कुरान। सहाबा किराम फरमाया करते थे, हमने ईमान पर मेहनत की, उसके बाद कुरान पाक को हमने पढ़ा। आज हमारी मेहनत बोलो ईमान पर लगी है? अरे बोलो, तो नियत करो इंशाल्लाह हम भी ईमान पर मेहनत करेंगे। कौन कौन करेगा? मैं थोड़ा हाथ उठाऊं, अल्लाह करे हमारी मेहनत आज से शुरू हो जाए। ईमान, ईमान की सीखने की चीज है। तो वो जो शागिर्द बैठे थे, जो पहले तीन आदमी देख कर आए, उनमें से किसी ने पूछा, ए अबू दर्दा, आप तो मस्जिद में बैठे थे और बाहर आग लगी है, हवा बड़ी तेज से चल रही है और पूरे के पूरे तमाम मकानात को जला रही थी, और आप इतने यकीन के साथ जो कहने लगे कि मेरे मकान को आग नहीं लग सकती, इसकी क्या वजह है? अब उन्होंने वजह बतलाई। इन्होंने यूं कहा कि मैंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक दुआ सीखी है और आपने इरशाद फरमाया, जो इस दुआ को सुबह के वक्त में पढ़ेगा, शाम तक अल्लाह तमाम हवाली से हिफाजत करेंगे। जो शाम के वक्त में पढ़ेगा, सुबह तक अल्लाह तमाम हवाली से हिफाजत करेंगे। अब मैं सुबह में निकला, इस दुआ को पढ़कर चला था, अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत, ये मुख्तसर सी दुआ है, मैं इसको पढ़कर चला था। अब मेरे को यकीन है सारी दुनिया की बातें गलत हो सकती है, मेरे नबी की बात कभी भी गलत, अरे बोलो कभी भी। ये यकीन दोस्तों बुजुर्गों हमारी तुम्हारी जिंदगी में लाने की जरूरत है। कुरान पाक में फरमाया, यमहतुल्लाहु रिबा वयुर्बी सदका, हम सूद को मिटाएंगे और सदके को बढ़ाएंगे। अब नजर क्या आता है बोलो? सूद के जरिए से माल बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और सदके के जरिए से माल कम होता हुआ नजर आता है। अरे बोलो यही है ना?
ये हमारी आंखें और वो खबर हुजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और अल्लाह की खबर कि हम सूद को मिटाएंगे। एक आदमी के पास 100 रुपये है और उसने सूदी कारोबार में किसी को दिया और उसने कहा 1 महीने के बाद 10 रुपये ऊपर तू दे देना। अब आपको जेब में 100 रुपये हैं, 1 महीने के बाद 110 रुपये आए, बोलो मान बढ़ा के कम हुआ? अरे बोलो बड़ा। हमारी ये धोखेबाज आंखों ने क्या देखा? माल। और कुरान क्या कहेगा? ये माल खत्म हुआ। एक आदमी के जेब में 100 रुपये है, उसने 10 रुपये सदका दिया, अब बोलो कितने बचे? माल कम हुआ कि ज्यादा हुआ? कम हुआ। अरे बोलो, जाहिरी तौर पर क्या हुआ? 100 के 90 हो गए और वो 100 के 110 हो। अब कुरान यूं कहता है वयरबी सदका, हम सदकात को बढ़ाएंगे। अब वो ईमानी ताकत होगी और ईमान की आंखें खुली होगी तो वो यूं कहेगा कि मेरा माल कम नहीं हुआ, सदके से मेरा माल तो बढ़ गया। ये अल्लाह उसके रसूल की बातों का यकीन मेहनत के बाद आए। मसलन दो दोस्त हैं, दोनों की उम्र 20 साल की है, दोनों का वजन 40 किलो है। एक दोस्त ने सोचा कि चलो रिश्तेदार है तो 2 साल इंग्लैंड में भी चला जाओ, तो एक दोस्त तो गया इंग्लैंड, दूसरा दोस्त यहां रहा। 2 साल के बाद जब आने वाला था तो इसने अपने दोस्त को खबर की, अहमदाबाद के दोस्त को, कि भाई एयरपोर्ट पे लेने आ जा। जब गए तब 20 साल का था, 2 साल के बाद कितनी उम्र हो गई? 22 साल। जब गए तब दोनों का वजन 40 किलो था। ये अहमदाबाद का दोस्त एयरपोर्ट पर लेने के लिए गया तो उसने दूर से देखा, ओहो मेरे दोस्त का वजन तो 80 किलो हो गया। अब उसकी मुलाकात हुई और कहने लगा, अरे भाई साहब तेरे को तो वहां का वेदर और वहां की आबो हवा अच्छी लग गई, तेरा बदन तो तंदुरुस्त हो गया। अब ये अपने दोस्त की तारीफ करता है और उसका दोस्त आंखों से आंसू निकाल कर रोता है। अरे भाई साहब तू क्यों रोता है? बोले जिसको तू तंदुरुस्ती समझता है वो तंदुरुस्ती नहीं है, बल्कि वो तो बीमारी हाथी पगा की लग गई कि मेरा बदन भी फूल गया, मेरा वजन भी बढ़ गया। असल में तंदुरुस्ती नहीं है, असल तो बीमारी है। ऐसे सूदी कारोबार करने वाले को माल बढ़ता हुआ नजर आता है, असल ये माल नहीं बढ़ेगा बल्कि अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया यमहकुल्लाहु रिबा वयुर्बी सदका, हम सूद को मिटाएंगे और सदके को बोलो ये अल्लाह का माल। लेकिन हमारी नजर क्या देखेगी कि सूद से माल बढ़ता हुआ नजर आया और सदकात के जरिए से माल कम होता हुआ नजर आया। हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने अपनी बीवी हजरत फातिमा को 6 रुपये दिए घर का खर्च कर। थोड़ी देर के अंदर अल्लाह के नाम पर मांगने वाला आया, आपने अपने बेटे को कहा जा अम्मी जान के पास से 6 रुपये लेकर इस साहिब को दे। अब बोलो घर में क्या रहा? कुछ भी। कुरान कहता है हम सदके को बढ़ाएंगे और इन्होंने सदका दिया तो घर में से जो कुछ था वो भी खत्म हो गए। लेकिन यकीन अल्लाह उसके रसूल की बातों पर लाने की जरूरत है। थोड़ी देर हुई कि एक आदमी घोड़ा लेकर आया, ए अली इसको खरीदोगे? बोले हाँ। कितने की? 140 रुपये का भाव दे। पैसे कब दोगे? मसलन 2 दिन के बाद। उधार लेना देना तो जाहिर है ना। अरे बोलो। थोड़ी देर हुई कि एक आदमी आकर पूछने लगे, ए अली इसको बेचोगे? हाँ बेचेंगे। कितने का? बोले 200 रुपये। लो ये 200 रुपये लाओ घोड़ा। अब वो तो 200 रुपये देकर चला गया। वो जिससे लिया था उसको 140 रुपये दे दिए। अब कितने बचे? अरे बोलो कितने बचे? हजरत फातिमा के हाथ में देकर यूं कहा, फातिमा तूने 6 रुपये खर्च किए, अल्लाह पाक ने वयुर्बी सदका सदके को बढ़ाने का हुक्म दिया है, तेरे 6 के अल्लाह ने कितने कर दिए? ये अल्लाह का निर्णय। लेकिन ये कब होगा? जब ईमान की मेहनत करेंगे।
मरतबा मियां बीवी खाने के लिए बैठे और बाहर से किसी ने आवाज लगाई अल्लाह के नाम पर दे दो। मियां बीवी ने मशवरा किया कि रोज तो खाते ही, चलो आज अल्लाह के नाम पर दे दो। तो दोनों के हिस्से में एक एक रोटी थी, दो रोटी थी, अल्लाह के नाम पर दे। थोड़ी देर हुई कि किसी ने आवाज लगाई, अरे भाई अब्दुल्ला भाई का मकान है। बोला हाँ। अरे तुम्हारा पार्सल आया है, आता है ना कोरियर से और आंगनवाड़ी से पार्सल आता है कि नहीं? भाई तुम्हारा पार्सल आया। अच्छा क्या है? तो देखा कि रोटी भी है और सालन भी है। उन्होंने कहा ठहरो ठहरो। अब उन्होंने रोटी गिनना शुरू किया, 1, 2, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 15, 16। बोले ये पार्सल मेरा नहीं है, अगर मेरा पार्सल होता तो रोटी कितनी होती और यहाँ तो कितनी थी, 18। बोले मेरा पार्सल नहीं। उसने कहा भाई साहब पार्सल तो तुम्हारा है, लेकिन मेरे को भूख लगी थी तो दो रोटी में खा गए, वरना भेजने वाले ने कितनी भेजी। ये अल्लाह का निजाम है। एक तो दोस्तों बुजुर्गो, ईमान की मेहनत से अल्लाह पाक ईमान की ताकत देंगे और इस पर अल्लाह उसके रसूल की बातों का यकीन बढ़ेगा और जितना यकीन बढ़ेगा इतना अल्लाह पाक आमाल की तौफीक अता फरमाए। तो नियत करो इंशाल्लाह हम सब आमद पर और ईमान की कुर्बानी के लिए अपनी जानो माल को लगाएंगे, लगाओगे इंशाल्लाह। क्योंकि अल्लाह का कानून है والذين جاهدوا فينا, जो जितना मुजाहिदा करेगा अल्लाह पाक की तरफ से इतनी हिदायत मिलेगी। और हमारी सबसे बड़ी जरूरत की चीज क्या है बोलो? हिदायत। अरे बोलो क्या है? हिदायत। जोर से बोलो ना, हिदायत। क्या है? मकान, बीवी, दुकान, महल। अच्छा आप कहोगे कि क्या दलील है मौलाना, हमारी सबसे बड़ी जरूरत की चीज हिदायत है। तो मैं आपको सुनाऊं, अल्लाह पाक ने सूरह फातिहा में, हमारे नजदीक सूरह फातिहा का पढ़ना वाजिब है, और इसमें अल्लाह पाक ने हमको सिखलाया है ए इंसान तेरी सबसे बड़ी जरूरत की चीज हिदायत है, तो तू मुझसे इहदिनस सिरातल मुस्तकीम मांग। अरे बोलो मांगते हैं कि नहीं? बाकी तमाम दुआएं सुन्नत है, लेकिन सिराते मुस्तकीम की दुआ हमारे इमाम साहब के नजदीक वाली। अच्छा दिन रात में हम कितनी मर्तबा अल्लाह से हिदायत मांगते हैं? अल्लाह पाक का वादा है उदउनी अस्तजीब लकुम, मुझसे मांगो मैं तुम्हारी मांगों को कबूल करूंगा। हम मांगेंगे दुआ और अल्लाह पाक हमारी दुआ को क्या करेंगे? अच्छा कितनी मर्तबा मांगते हैं? फजर की नमाज की कितनी रकात है? अरे बोलो जल्दी। जोहर की 12 और 4, असर की 8 और 4। अरे बोलो कितनी पढ़ते हैं? अल्लाह का शुक्र है माशाल्लाह। चलो कितनी हुई? 16 और 8। मगरिब की कितनी? कितनी हुई? ईशा की कितनी? 17 है ना? लेकिन हम क्या करते हैं बोलो नहीं यार, 50 का कंसेशन लेकर अल्लाह से क्या कंसेशन लेंगे। चलो कितनी हुई? 48। और आगे मैं बोलूं इशरा की कितनी? 4। कितनी हुई? 52। चार की कितनी? 12। अरे बोलो कितनी हुई? जानो सकते हैं मौलाना सुबह में कहते हैं कितनी हुई? अच्छा अब्बा बीन की कितनी? 6। कितनी हुई? और तहज्जुद की कितनी? कितनी हुई? अरे बोलो 80 हुई। 82। और आगे बोलो, यानी 82 मर्तबा किबले की तरफ मुतवज्जे होकर बावजू हम अल्लाह से कहते हैं कि हिदिनस सिरातल मुस्तकीम। अरे बोलो सबसे बड़ी जरूरत की थी हिदायत हुई कि नहीं? सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक मर्तबा अल्लाह से हुकूमत मांगी,
कुरान में उसका तस्करा है। ऐसी हुकूमत देगी जो मेरे बाद किसी को ना मिली हो, एक मरतबा अल्लाह पाक ने दे दी। और कैसी हुकूमत देती कि जिन्नात पर, हवाओं पर, और उनका जो चार्टर फ्लाइट चलता था जिसमें 6 लाख सीटें थी, कितनी आजकल दुनिया इतनी तरक्की कर गई नहीं है। अच्छा, सारी दुनिया के फ्लाइट पेट्रोल से चलते थे, उनको हवा उड़ाकर ले जाती क्योंकि अल्लाह से मांगा। लेकिन कितनी मरतबा मांगा? एक बार। अल्लाह ने दुनिया की कोई हैसियत नहीं, लेकिन हिदायत अल्लाह पाक के नजदीक इतनी कीमती है कि रोजा में और आप कितनी मरतबा मांगते हैं। और आगे में नहीं पढ़ा, वरना सलातुल तौबा, सलातुल इस्तिस्का, सलातुल तस्बीह, आप घंटे चले जाओ। लेकिन अगर ये हमारी जरूरत की चीज, तो नियत करो हम हिदायत अल्लाह से लेंगे और हिदायत के लिए मेहनत करेंगे। एक तो ईमानी लाइन की मेहनत करनी है, दूसरा दोस्तों बुजुर्गों माहौल बनाना है। माहौल से आदमी का जमना आसान हो जाता है। मछली पानी के माहौल में जिंदा रहेगी, लेकिन बाहर निकलेगी तो बोलो क्या ही थर्मोस में गर्म, बोलो नहीं ना, गर्म रहेगी कितने घंटे? बोले 4 घंटे। अच्छा, इससे अच्छा है कोई थर्मोस? हाँ बोले, 500 रुपये वाला है लेकिन 8 घंटे गर्म। इससे अच्छा? बोले है 12 घंटे। अरे बोले है कि नहीं? लेकिन अगर आपने उसको बाहर निकाला कप के अंदर, तो ये तो 8 घंटे पानी या चाय या कॉफी गर्म रहेगी, लेकिन अगर हम बाहर निकालेंगे तो बोलो 12 दिन गर्म रहेगी। इसलिए कि थर्मोस के माहौल में चाय गर्म रहेगी और बाहर निकलकर अल्लाह करे अल्लाह करे, ये दावत की मुबारक मेहनत एक तरफ गुरुज है और एक तरफ मकामी मेहनत है। हम अगर इन दोनों लाइन की मेहनत करेंगे, अल्लाह पाक ऐसा माहौल बना देगा जैसा माहौल सहाबाई किराम की जिंदगियों में था। इंफिरादी माहौल, घर का माहौल, मार्केट का माहौल, बाजार का माहौल, यहां तक के मस्जिद नबवी में, उस वक्त के अंदर तो जेल नहीं थी, अगर कोई कैदी को लाना था तो बोलो इसको कहां रखते थे? अरे बोलो मस्जिद में। और 3 दिन के सहाबाए किराम के माहौल में अल्लाह पाक उसकी जिंदगी को बदल दिया करते थे। घर का माहौल कैसा था? हजरत उमर रजी अल्लाह तआला का शहर, माए अपने बच्चों को तैयार करती थी, ईमान और यकीन और आखिरत की फिक्रें इनको बढ़ती थी। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला का शहर है और माँ ने अपनी बेटी की तरबियत की है, उसको ईमान पर, तकवे पर, तहारत पर, अल्लाह की वहदानियत पर उसकी परवरिश की है। अब माँ बतौरे इम्तिहान के, अरे बोलो कैसे, बतौरे इम्तिहान के, अब माँ क्योंकि जब आदमी पढ़ लेता है तो बोलो परीक्षा होती है कि नहीं, अब माँ ने अपनी बेटी को तैयार कर दिया, अब आज इम्तिहान का दिन है, तो माँ ने बेटी से बतौर इम्तिहान के यूं कहा, बेटी दूध में पानी को मिला ले। माँ ने तरबियत की, या अय्युहन नज़ीना आमनू कू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐमान वालो अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। हजरत अली फरमाते हैं इसका माने इनको दीन सिखा, तो माने अपनी बेटी को दीन सिखाया है, अब आज इम्तिहान का दिन है, तो माने बेटी से कहा बेटी दूध में पानी को मिला ले। बोलो बेटी ने क्या कहा? नहीं, अमीरुल मोमिनीन का हुक्म है दूध में पानी को न मिला ले, मैं नहीं मिलाऊंगी। पहले सवाल में कामयाब हो गई, अरे बोलो बेटी कामयाब हो गई कि नहीं? अब माने दूसरा सवाल, बेटी अमीरुल मोमिनीन तो सोए हैं, इन्हें क्या पता चलेगा तू दूध में पानी को मिला ले? बतौर इम्तिहान के बात चल रही है, वरना सहाबा और ताबीन के जमाने के अंदर ऐसी बात नहीं थी कि दूध में पानी मिलाकर तकसीम होता है। लेकिन दूसरा सवाल, बेटी अमीरुल मोमिनीन तो सोए हैं, अब बेटी ने दूसरे इम्तिहान का दूसरा सवाल का जवाब नहीं होता, अम्मी अमीरुल मोमिनीन तो सोए हैं, मेरा आपका और अमीरुल मोमिनीन का खुदा तो नहीं सोया?
ने देख लिया कि बेटी ओके हो गई, अब इसकी शादी। अरे बोलो, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने निशान लगा दिया और अपने बेटे के साथ इस लड़की का रिश्ता। क्यों? अब बेटी यानी 15-16 साल की या बालिगा हो गई, अब उसका निकाह की तैयारी है, ये किसी घर जाने वाली है। इससे पहले पहले माँ ने तरबियत करके, सवाल जवाब करके अब इस बेटी को ओके कर दिया। आज हम दुनिया की लाइन से बेटी को तैयार कर लेते हैं, लेकिन बोलो दीनी लाइन से ये माहौल घर का था। बाजार का माहौल ये है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया करते थे, हमारे बाजार हमारी मस्जिदों की तरह है। मस्जिदों में नमाज है, जिक्र है, कुरान पाक की तिलावत है, झूठ नहीं, गीबत नहीं, बुराई नहीं। तो ये पूरा माहौल मस्जिद का बाजार में मुंतकिल हो गया और बाजार में ऐसा माहौल है। अब हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु निगरानी कर रहे हैं और एक आदमी नया नया कारोबार करने के लिए आया, उसको पूछा कि तू तिजारत करता है क्या, तिजारत के मसाइल से वाकिफ है? बोले नहीं, जा अपनी दुकान को बंद कर दे, पहले तिजारत के मसले सीख करके फिर कारोबार कर। उमूमी माहौल बना और माहौल कितना अच्छा बना था। मसलन हमारी मस्जिद में, मस्जिद के खिलाफ में 200 घर, एक घर में दो बालिग मर्द है तो कितने बालिग मर्द हो गए? अरे बोलो 400। अब फजर की नमाज में किसी ने पूछा, भाई साहब फजर की नमाज में कितने आदमी आते? तो हम मुंह भर के कहेंगे 3 सफे पूरी हो जाती। अच्छा एक सफ में कितने आदमी? बोले 40। तो 3 सफ में कितने हुए? तो हमारा तो पूरे समाते नहीं। ओहो, 3 सफे हमारी फजर में फुल हो जाती है। 120 आदमी आ गए। मैं ये पूछता हूँ कि 400 में से 120 आ गए, मस्जिद के बाहर घरों में कितने हैं? हमको क्या कहना चाहिए? अरे भाई साहब छोड़ो यार, बहुत कम मजमा आता है, 120 का आता है, अभी 280 पर मेहनत करनी बाकी। सहाबा किराम की जमाने के अंदर एक ऐसा माहौल बना था कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फजर की नमाज के बाद तमाम साथियों को देखा, पूरी निगरानी, पुना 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 पूरी मस्जिद को देखकर आपने कहा, भाई आज सुलेमान नजर नहीं आते। अरे बोलो, हजरत शेख ने लिखा है, क्या लिखा है? आज सुलेमान नजर नहीं आते। क्या मतलब? 400 में से कितने होंगे? अरे बोलो 399 थे। और एक सुलेमान, इसको मैं मिसाल देता हूं कितने थे, तो कोई हदीस में नहीं आया, लेकिन अगर 400 है, एक आदमी गिरादर है और 399 है, तो 400 में से 399 है उसकी फिक्र नहीं की, लेकिन जो एक गैरहाजर थे उसका सवाल किया, आज सुलेमान नजर नहीं आते। हमारी भूल बतलाऊं मैं आपको? अरे बोलो, नाराज तो नहीं होंगे? मैंने सुना है कि तुम्हारी डिक्शनरी में नाराजगी का लफ्ज नहीं है, सही बात? अरे बोलो ना यार, नाराजगी का लफ्ज है नहीं तो नाराज कैसे होंगे? हम हमेशा क्या करते हैं, हालांकि होना चाहिए जो चीज कमजोर है उसको देखना चाहिए। आप जब गाड़ी लेकर बाहर जाओगे तो पहले क्या चेक करोगे? पेट्रोल। फिर अरे बोलो, एक आध व्हील अगर कमजोर है तो आप पैर से मार करके देखोगे कि हवा बराबर है कि नहीं। और अगर कोई चीज कमजोर है तो सबसे पहले उसकी इसलाह करो। पेट्रोल भरा हुआ है, एक्सीलेटर बहुत अच्छा है, ब्रेक बहुत अच्छी है, आदमी उसको नहीं देखेगा, जो चीज कमजोर होगी उसको देखेगा। घर में 4 बेटे हैं, 3 माशाल्लाह तंदुरुस्त है और एक बच्चा कमजोर पैदा हुआ, माँ किसको देखेगी? अरे बोलो। और हम लोग क्या करते हैं? हम कमजोरी को नहीं देखते। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने 399 को नहीं देखा, माशाल्लाह 399 आगे नहीं, बल्कि आपने क्या तस्करा किया? सुलेमान नजर नहीं आ। ये अलैकुम बिसुन्नती वसुन्नती खुलफाए राशिदीन, मेरी
और मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को इख्तियार करो। तो नियत करो इंशाल्लाह हम भी मकामी मेहनत ऐसी ही करेंगे। करोगे इंशाल्लाह? कौन कौन करेगा? अल्लाह हम सबको कबूल करवा। अच्छा एक आदमी नहीं है, हम मस्जिद में नमाज के क्या कहें? बहुत दिनों से वो मोहम्मद भाई दिखते नहीं। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह फिर पड़ेगा। और दूसरा को मेरे ऐसा होगा भाई यहाँ पर दो तीन थप्पड़ मारकर खामोश हो जाए। अरे तुम बताते हो ना तमाम ने ऐसा नहीं किया बल्कि क्या किया बोलो? जमात भेजी। अरे बोलो आप खुद गए और जाकर तहकीक की भाई अरे अब्दुल्ला नहीं थे मस्जिद में? माने कहा कि पूरी रात नफर में मशगूल थे और पूरी रात इबादत की तो घर में फजर की नमाज पढ़कर सो गए। अब हजरत उमर ने कहा अगर ये पूरी रात सोकर फजर की नमाज मस्जिद में आकर पढ़ लेते तो इनके लिए ज्यादा बेहतर था। ये हमारे लिए दावत की मुबारक मेहनत के उसूल है कि हमारी मेहनत कितनी होनी चाहिए। मौलाना इलिया साहब रहमतुल्लाह से किसी ने पूछा आप लोगों को बिस्तर को कंधे पर रखवा कर गांव दर गांव महिला दर महिला शहर दर शहर कलिया दर कलिया मुल्क दर मुल्क आप लोगों को चलाते हो आपका मकसद क्या है? हम भी अल्लाह के रास्ते में जाते हैं। अरे बोलो जाते हैं कि नहीं? कौन कौन अल्लाह के रास्ते में अब तक गया है जरा हाथ उठाओ। अच्छा तीन दिन किसके किसके लगे हैं? चिल्ला किसका किसका लगा है? चार महीने किसके किसके लगे हैं? और हर साल चार महीने कौन कौन देता है? देखो कितने हो गए, ये देखने की जरूरत है। अरे समझ गए, मैंने आगे कुछ इशारा नहीं किया। नियत करो इंशाल्लाह खूब मेहनत करेंगे और ऐसी मेहनत करेंगे ऐसी मेहनत करेंगे अल्लाह करे 100% एक माहौल बन जाए। तो किसी ने मौलाना इलिया साहब रहमतुल्लाह से पूछा आप ये घर से लेकर और चालू दिन शनिचर का दिन मार्गी का दिन और आपने पीर कमाल की मस्जिद में सबको जोड़ दिया। अरे बोलो जोड़ा क्या नहीं? तो मकसद क्या है? ये सब छुड़ाया दुकान मकान मुलाजिमत फैक्ट्री और घर से लेकर और बिस्तरे और गांव दर गांव और शहर घर से बहुत आसान लफ्जों में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बातें हैं वो बतला कर यूं कहा मैं ये चाहता हूँ इस मुबारक मेहनत से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ लेकर आए हैं वो तमाम इंसानों की जिंदगी में जिंदा हो जाए। अब दूसरों को बाद में देखना, पहले मैं और आप अपनी जिंदगी को देखें। जैसे मौलाना ने कहा ना सुबह उठने से लेकर रात को लेटने तक की जिंदगी और जिंदगी के हर अमल में मेरे अल्लाह का हुक्म क्या है और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका क्या है। हमारा तो मकसद है, हमारी तो रोजाना तरक्की होनी चाहिए। भाई आज जिंदगी में 100 सुन्नत है तो कल 150 सुन्नत आनी चाहिए, परसों 200, पहले चिल्ले में दूसरे चिल्ले में तीसरे चिल्ले में पहले चार महीने में होना चाहिए हमारी तरक्की। लेकिन बोलो जहां है वहीं। अरे बोलो इस साल भी पहले क्लास में और आइंदा साल भी बोलो और तीसरे साल भी। अगर हमारा वहां कोई आदमी दो तीन साल तक उसी क्लास में रह रहे तो उसको क्या कहेंगे खबर है? इसको जरा मरोने ले जाओ। मरोने में क्या है? बोले हॉस्पिटल है। जमात को सही कहने अल्लाह करे, अल्लाह करे दोस्तों बुजुर्गों हम ईमान में हम नमाज में हम इल्म में हम अल्लाह की याद में हम इखलास में हम अल्लाह के लिए जानमाल की कुर्बानी में सुन्नतों में अल्लाह के अहकाम में मामला माशरत अखलाक इबादत में तकवे में तहारत में तवक्कुल में कनात में जहद में दुनिया की बेरहमती में हमारे रोज अफजुल तरक्की होनी चाहिए। नियत करो इंशाअल्लाह मकामी मेहनत भी पाबंदी के साथ करेंगे। कौन कौन नियत करता है करेंगे? इसलिए कि अक्सर आदमी ज्यादातर वक्त अपने मकाम पर गुजारते हैं। अरे बोलो हर साल चार महीने जाते हैं तो आठ महीने कहाँ रहेंगे? अरे बोलो नहीं यार,
मैं तुम्हारे सामने चिकने का तस्करा इसलिए नहीं करता कि तुम्हारी शान चार महीने की है, मैं तुम्हारी शान को घटाना नहीं चाहता। नियत करो इंशाल्लाह हर साल चार महीने लगाएंगे। कौन कौन लगाएगा? माशाल्लाह अल्लाह पाक कबूल फरमा। अब तक तो इमाम अबू हनीफा रहा, ईशा के वजू से फजर की नमाज नहीं पढ़ते थे, लेकिन एक मरतबा जा रहे थे, किसी ने कहा कि इमाम साहब तो पूरी रात इबादत करते हैं, अब तक इबादत नहीं करते थे, अब तक चार महीने हर साल नहीं लगाते थे, लेकिन उन्होंने कह दिया कि इमाम साहब पूरी रात इबादत करते। उस दिन से इमाम साहब ने पूरी रात इबादत करना तय कर लिया और ईशा के वजू से फजर की नमाज 40 साल तक पढ़ी, इसका माना मौत तक पढ़ी। तो अब तक हमारे चार महीने नहीं लग रहे थे, लेकिन आज अल्लाह ने हाथ को उठा दिया है, तो नियत करो हर साल, अरे बोलो, चार महीने लगाएंगे, लगाओगे इंशाल्लाह। हमारे गोदरा के हाजी अब्दुल रहमान गाजी थे, हमारे साथ कई मरतबा छोटा उदयपुर में 10 दिन लगाते थे। इनके इंतकाल के बाद पूरा गोदरा बन रहा, कोई आलिम नहीं, कोई हाफिज नहीं, कोई मुहद्दिस नहीं। मैंने बाद में पूछा कि कितनी मरतबा इनके चार महीने लगे, तो एक साथी ने कहा 54 मरतबा इनके चार महीने लगे। कितनी मरतबा? फिर एक मरतबा गोदरा में भी गया, मैंने कहा भाई आपके वहां पर चार चार महीने की तस्वीर हो रही है, मैंने कहा आपके हाजी साहब ने तो 54 मरतबा चार महीने लगाए, तो वहां से एक पर्चा आया, पर्चा अभी तक मेरे जेब में, बोले मौलाना चार महीने के 54 मरतबा, हर साल के हर महीने के 10 दिन लगते हैं, रोजाना के 8 घंटे लगते हैं, और अगर 3 दिन लग गए, 10 दिन भी लग गए, अगर कोई जमात तैयार है और कोई अमीर नहीं, तो उसको भी 3 दिन के लिए लेकर कहते थे कि जब भी तुमको तकाजा हो 1 घंटा पहले मेरे को खबर कर देना, मैं इंशाल्लाह तैयार रहूंगा। जब 54 मरतबा मैंने गिना तो 18 साल हो गए थे, हर महीने 10 दिन, रोजाना 8 घंटे, और पता नहीं कितना लगाते थे, तो मैंने हिसाब लगाया कि 25 साल से ज्यादा इन्होंने अपना वक्त अल्लाह के रास्ते में लगाया होगा। जब आदमी किसी बात को तय कर लेता है तो बोलो आसान कौन करता है, तो नियत करो इंशाल्लाह हर साल 4 महीने लगाएंगे। अब वो 4 महीने लगाकर पूरी दुनिया में एक उमूमी माहौल दीन का पैदा कर, उसके लिए हमारे हजरत जी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, ईमानी और रूहानी अगर किसी को तरक्की करनी है तो 5 अमलों की पाबंदी कर लो, ईमान में भी तरक्की होगी और बोलो रूहानियत में भी। लोग दुनिया में अपने जिस्म की तैयारी और जिस्म में ताकत आ जावे उसके लिए सुबह में दौड़ते हैं, बोलो दौड़ते हैं कि नहीं, अच्छे से अच्छा खाते हैं। अगर किसी को पता चल जावे कि फला डॉक्टर ऐसी दवा देता है कि माशाल्लाह ताकत और बढ़ जाती है, लेकिन 10,000 रुपये महीने की दवा आती है, बोलो आदमी करता है कि नहीं, अरे बोलो करता है कि नहीं। हमारे हजरत रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, ईमानी और रूहानी अगर इन दोनों लाइन की तरक्की चाहे तो 5 अमलों की पाबंदी कर लो। पहले तो मैं और आप नियत करें इंशाल्लाह 5 अमल पाबंदी के साथ करेंगे। कौन कौन करेगा हाथ नीचे रख, अब बताओ होश के साथ कौन कौन 5 अमल करेगा, पूरे हाथ उठाओ। अल्लाह हम सबको कबूल फरमा, हमारे हाथ उठाने को अल्लाह पाक कबूल फरमा। 15 मिनट 12 मिनट का मशवरा होता है, गुज़िश्ता क्या कारगुजारी हुई, आज क्या करना है, और इसमें हमारे महलिये की तेजी, जैसे मैंने आपको गिनाया नहीं कि भाई फजर की नमाज में 120 आदमी आते हैं 280 घर में, अब हमें ये फिक्र करनी है ये 280 नमाजी बन जाए, जो 120 मस्जिद में आते हैं वो सब तालीम में नहीं बैठे, सब तालीम में बैठे। अगर मैं आपको पूछूंगा कि आपके गश में कितने, आप कहोगे कि 15-20, हालांकि महल्ले में 400 आदमी है तो 100% गश में आ जाए। अगर मैं आपको पूछूंगा कि महीने में पर्दा कितना है तो आप कहोगे 25-50, 350 बाकी। ये बेदीनी हमारी कैसे दूर हो जावे और 100% हमारे महीने में अल्लाह करे 100% अल्लाह पर दीन को जिंदा कर देवे, उसके लिए हमारा नजदीक का मशवरा है। हम किसी को भी मामूली समझ कर ना छोड़े, ये तो नया आदमी है,
इसने तो एक दिन भी नहीं लगाया, ऐसा तो 8 दिन से बैठता हुआ, और इस लगा भी चिल्ला लगा, मैं तो 40 साल से चिल्ला लगाता हूं। नहीं, हरेक से राय लेवे, हरेक के कंधे पर बोझ डाले और हरेक को कुछ न कुछ काम देवे। एक आदमी आज बैठा और 15 दिन तक बैठा, आपने न उससे राय ली न उसको कोई काम सौंपा, तो बोलो 16वें दिन क्या होगा? अरे बोलो। और ऐसा ही हुआ है, 80% हमारा मजमा वक्त लगाने के बाद बह गया, हो गया, और 20% मजमा बैठ गया। नियत करो इंशाअल्लाह, और बाजे मरतबा नया आदमी, हम उसको नया समझते हैं, लेकिन उसकी कोई राय ऐसी होती है कि बरसों का बंद दरवाजा अल्लाह पाक खोल दे। हो सकता है एक खानदान में अभी तक दाखिल नहीं हुआ, एक गांव में, एक महल्ले में, बाजे यहां ऐसे 500 घर है लेकिन तबलीग की लाइन से अनटच, अभी तक तबलीग की जमात नहीं खोली, न गश्त है, न 3 दिन है, न में तालीम है, न मशवरा है, न वहां से किसी ने 3 दिन लगाए, लेकिन बाजे मरतबा नया आदमी ऐसी राय दे देता है कि बरसों का बंद दरवाजा अल्लाह पाक खोल देते हैं। एक मिसाल दे दूं यहां, एक 4-व्हीलर वाला अपने बीवी बच्चों को लेकर चला, शाम को वापस आ रहे, जंगल बयाबान से गुजरकर 25 किलोमीटर के बाद अहमदाबाद आए। अब ब्रिज के ऊपर से गुजर रहा है, नीचे नदी बह रही है, और वहीं उसकी गाड़ी में व्हील का पंचर हो गया। अब वो तो जल्दी जल्दी उतरा, मगरिब का वक्त है, जंगल बयाबान है, बीवी बच्चे साथ में हैं, और इसके पास स्पेयर व्हील है, तो जल्दी से पंचर वाला व्हील निकाला और स्पेयर व्हील लगाने की तैयारी में था। लेकिन ये जो व्हील फिट होते हैं उसको क्या कहते, बोल्ट, उसने पानी पर रखे थे और जल्दबाजी के अंदर ये चारों के चारों बोल्ट पानी में नीचे गिर गए। अब ये टेंशन में आ गए, ये आदमी अपना स्पेयर व्हील कैसे बदले। सामने से एक साइकिल वाला, साइकिल वाले को कहा, भाई साहब क्यों टेंशन में हो? अरे तेरे को क्या, क्या तुमने कभी गाड़ी देखी? क्या तेरा अब्बा ने कभी गाड़ी देखी है? क्या तेरे दादा ने कभी? अब वो तो आदमी नशे में होता है तो नए आदमी को कुछ जानता नहीं, लेकिन वो हम करता, अरे भाई साहब कहने, तू बेचारा टेंशन में है, अल्लाह करे कोई राय मेरी ऐसी आ गई कि तेरे को काम बन जाएगा। अब ये तो मजबूर होता है, बाजे मरतबा डूबने वाले को तिनका भी मिल जाता है तो बोलो सहारा पकड़ लेता है। इसने कहा यू भी तुम्हें परेशान, चलो बात तो कर। उसने कहा भाई साहब मेरे व्हील का पंचर हो गया और मैं स्पेयर व्हील बदलने के लिए मैंने ऊपर के बोल्ट निकाले लेकिन नीचे पानी में गिर गए। अब मैं टेंशन में हूँ कि अपना चौथा व्हील कैसे फिट करूँ। अगर मैं अपने शहर में जाता हूँ तो बीवी बच्चे अकेले रहेंगे, मेरे पास किसी कोई गाड़ी नहीं, अगर कोई किराए की गाड़ी लेकर जाऊँ आऊँ क्या हो जाएगा, मैं तो बहुत भारी टेंशन में आ गया। उसने इनका बहुत आसान क्या कहा, अरे बोलो ना क्या, जोर से बोलो ना, पांचो अमन बोलो ना, जोर से बोलो, बहुत वो साइकिल वाले ने कहा बहुत आसान। अरे यार क्या आसान, तू मेरी मजाक मत उड़ा दिया। फिर साइकिल वाले ने कहा अरे भाई साहब बहुत आसान, क्या कहा दीन जी बोलो, जोर से बोलो, यूरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र, अल्लाह ने कहा हम तुम्हारे साथ आसानी चाहते हैं, अद्दीनु युस्रुन, दीन आसान है, लेकिन हमने उसको कितना मुश्किल बना दिया जितना वो 4-व्हीलर ने मुश्किल बना दिया। और साइकिल वाले ने क्या कर दिया बोलो, इसने कहा अरे भाई साहब मेरी मजाक मत उड़ाना। तो फिर क्या बोला साइकिल वाला, क्या बोला, बोलो ना बहुत। उसने कहा क्या आसान है? उसने यूं कहा कि बकिया जो तेरे 3 व्हील है उसमें से एक एक बोल्ट निकाल कर अपना चौथा व्हील फिट कर दे। अरे बोलो आसान था कि मुश्किल था? और गांव में शहर में जाकर 4 बोल्ट खरीद करके एक एक लगा देना, तेरा काम चल जाएगा। बाजे मरतबा हम नए आदमी को नया आदमी समझ कर छोड़ देते और हम 4-5 आदमी मशवरा कर लेते
इसलिए बाजे मरतबा गश्तों में तो बोले वही 5 साल से 15 तालीम में तो वही 120 नमाजी है, लेकिन फजर की नमाज के बाद तालीम भी होती है तो 50 आदमी बैठे। अच्छा 3 दिन लगाने वाले वही हमारे साथी कहता है, अगर तुम आखिर बन करके मेरे को पूछो कि जुमेरात के इस्तेमाम में कौन कहाँ बैठा है, तो मैं आंखें बन करके बतला दूं कि फुला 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 यहाँ बैठा है। क्यों? इसलिए कि नए आदमी को लाभ नहीं। तो नियत करो इंशाल्लाह हम मेहनत करके नए आदमी को लेकर आएंगे। और मेहनत पर क्या मिलता है मैं आपको सुना दूं। हमारा एक साथी था, उसने यूं कहा, मौलाना मेरा भाई बहुत आउटलाइन था, आप उसको थोड़ा समझाओ। मैंने उसको यूं कहा कि उसको जुमेरात के इस्तेमा में लिया और उसको यूं कहना कि खाली मुसाफा करके तू चला। तो वो दूसरे हफ्ते में ने कहा, सलाम अलैकुम, ये मेरा भाई मुसाफा। मैंने उसको कहा कि बेटे के काम कर, तू हर जुमेरात को मुसाफा कर। तो हर जुमेरात को आकर मुसाफा करके बोलो। एक मरतबा आते आते उसको लेट हो गया तो मगरिब का वक्त हो गया। मुसाफा करने के साथ मैंने कहा कि मगरिब की अजान हो रही है, नमाज पढ़ रहे। मैंने उसके बाद में नमाज पढ़ी। नमाज के बाद मैंने कहा थोड़ी देर बैठ जाना, अभी के 10-12-15 मरतबा मुसाफा हो गया है, तबलीग वालों का मुसाफा भी बोलो बेकार। अरे मतलब चाय पिलाना तो बहुत दूर की बात है, लेकिन तबलीग वालों का मुसाफा भी इंशाल्लाह खैर से खाली नहीं हो। अल्लाह का करम हुआ कि उसके माँ चिल्ला भी, उसका चिल्ला भी लगा, चाय नहीं भी लगी। फिर अल्लाह पाक ने माल भी दिया। फिर एक दिन मेरे को बुलाकर कहने लगा, मौलाना एक खुशखबरी में आपको सुना। अच्छा सुना। अल्लाह के करण से अल्लाह ने इतना माल दिया है कि मैं 65 बेवाओं को 1500 रुपए की किट हर महीने अपनी तरफ से लेता हूं। तो मैंने फिर आगे की बात की, अरे बोलो तबलीग वालों का पेट भरता है। अरे बोलो ना। मैंने कहा जैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह जब इंतकाल हुआ तो 100 घराने के चूल्हे बुझ गए और पता चला कि इनकी बरकत से 100 घराने तक अनाज पहुंचता था। तो उसने कहा इंशाल्लाह आज से 100 घर। अब ये यहां तक की जो नेकी 4 महीने भी लगा रहा है, चिल्ला भी लगा रहा है, जहां जाता है वहां से नकद जमा लेकर आता है, लेकिन नए आदमी पर अगर मेहनत कर लेते हैं तो पता नहीं आदमी हदीस के अंदर आता है कि जिसको तुमने बात पहुंचाई है हो सकता है कि तुमसे आगे बढ़ जाए। तो नियत करो इंशाल्लाह नए नए आदमी को लेकर आएंगे गश्तों में, तालीम में, इज्तिमा में, 3 दिन में, और नए उसे राय भी लेंगे इंशाल्लाह। करोगे इंशाल्लाह। दूसरा अमल हमको रोजाना 2.5 घंटे लगाना। 2.5 घंटे किसको कहते हैं मैं आपको बताऊं? 2 घंटे 29 मिनट और 7 सेकंड को क्या कहते हैं? 2.5। अच्छा अच्छा एक बात पूछता हूँ, तुम लोग नाराज तो नहीं होंगे? नाराजगी तो तुम्हारी डिक्शनरी में है ही नहीं। इनमें से 2.5 घंटे पूरे कौन लगाता है? जरा हाथ उठा। अब आज नियत करो इंशाल्लाह 2.5 घंटे पूरे लगाएंगे। कौन कौन लगाएगा? पक्की बात। हंसन आपका हाथ ऊंचा करवाते हूँ, लेकिन अल्लाह करे इस साल का आपके ऊंचे हाथ करने को अल्लाह कबूल करे। अगर 200 घर है, कितने घर? 422 मर से 200 घर, और आपकी मस्जिद और जमात में 20 आदमी बैठते हैं, 24 आदमी बैठते हैं, कितने बैठते हैं? 24। अब आपने घर को 50-50 करके 4 हिस्सों में तकसीम कर दो, कितने हिस्से में? 50-50-50-50। 200 घर है तो कितने हिस्से में तकसीम होगा? 4। मस्जिद वाले जमात में 24 आदमी बैठते हैं मसलन,
अब उसको भी चार हिस्से में तकसीम करो तो कितने होंगे? अरे बोलो, अब ढाई घंटे का पहला काम घर घर की मुलाकात। अब 50 घर है और ये 6 आदमी, इन 6 को भी दो में तकसीम कर लो तो तीन तीन की दो जमात बन। अरे बोलो कितनी जमात बन जाएगी? एक जमात ढाई घंटे में कितनी मुलाकात करे? दो तो करेगी कि नहीं? ज्यादा नहीं, लेकिन दो पूरी ईमान यकीन की बात, आधा घंटा बैठ कर। तो एक जमात ने दो, तो दो जमात ने चार, ऐसी कितनी जमातें हैं? चार चार। कितनी जमातें हैं? तो एक तीन और तीन, ये 6 आदमी ने चार मुलाकात की, ऐसी चार जमातें हैं तो कितनी मुलाकात होगी? 16। कितनी होगी? और महीने में पूरे मकान जो है, पूरे मकान 200 है और रोजाना 16 मुलाकात हो रही, एक जोड़ी दो मुलाकात करेगी, ऐसे तीन तीन की दो जोड़ी चार मुलाकात करेगी, ऐसे चार जोड़ी हमने बनाई 6-6 आदमी की, तो बोलो कितनी मुलाकात होगी? 16। और महीने में मकान 200 है तो 16 रोजाना अगर चलते रहे तो 10 दिन में 160 और दूसरे 3-4 दिन के अंदर 50, 15 दिन के अंदर हर घर की मुलाकात हो जावे के नहीं? अरे बोलो आसानी के मुश्किल है? एक घंटा इन्होंने लगा दिया, बाकी तिलावत में, जिक्र में, ईमानों की यादत में, किसी का इंतकाल हो गया तो ताजियत में, अगर कोई जमात जा रही तो उसको रुख्सती में, कोई जमात आ रही है उसके इस्तकबाल में, कोई मेहमान जमात आई उसके साथ हमारा वो, ये सब कुछ निकाल करके अगर हमने इतना आसान कर दिया तो 15 दिन के अंदर हमारे पूरे महीने की मुलाकात हो जावे। मियां जी मेहराब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि 15 दिन के अंदर अंदर ईमान की निस्बत पर हमारे मुसलमान भाई की मुलाकात हो जानी चाहिए। नियत करो इंशाल्लाह पूरे महीने के तमाम बालिग मर्दों की 15 दिन में मुलाकात कर देंगे, करोगे इंशाल्लाह। एक सवाल और पूछ लो, हम सब अलग अलग मस्जिद के साथी बैठे हैं, 100% घरों की और घर के तमाम अफराद की मुलाकात कौन सी मस्जिद ने की? जरा हाथ उठा। मेरे महल में 2000 घर है, 4000 बालिग मर्द, आज तक मैंने 4000 बालिग मर्दों से मुलाकात की। 40 साल, 50 साल, 60 साल से तबलीग हो रही है लेकिन अभी तक हमारी मुलाकात का निजाम काबू में नहीं है। आज नियत करो इंशाल्लाह आज से शुरू करेंगे और तरतीब के साथ आहिस्ता आहिस्ता ऐसा आसान करके दोगे कि हर आदमी के भैया नहीं तो मैं कर सकता। इतना आसानी के साथ अगर काम कर लोगे 15 दिन में, 20 दिन में, महीने में, 2 महीने में, अल्लाह जहाँ पे इंशाल्लाह तमाम घर के और घर के तमाम अफराद की मुलाकात हो जाएगी। तो भाई सब करोगे इंशाल्लाह, उसके लिए 2.5 घंटे देने पड़ेंगे। कितने देने पड़ेंगे? लेकिन ये कब होगा? जब मैं और आप पे कर लेंगे। हम लोग एक जगह गए, मैं ये कहा उठते जा रहा, अगर आप कहो तो बात पूरी कर दो, थोड़ी देर चलाऊंगा, अब सब बैठोगे इंशाल्लाह, अब कौन उठेगा बात के खत्म होने तक? कोई नहीं उठेगा। जरा करीब आओ, जल्दी थोड़ा थोड़ा करीब आओ, थोड़ा थोड़ा जल्दी जल्दी बैठे बैठे, जब जगह है आ जाओ, आ जाओ माता। दो डॉक्टर से दो, मैंने इनकी तस्वीर की कि डॉक्टर साहब 4 महीने आपके लगने चाहिए। उन्होंने जो कारगुजारी सुनाई, कहने लगे मौलाना तुम 4 महीने की बात मत करो, हम तो रोजा हर साल 6-6 महीने दोनों लगाते। अरे भाई डॉक्टर साहब 6-6 महीने? बोले हाँ। मैंने कहा भाई अब मेरे को बताओ आप कैसे 6 महीने लगाते? डॉक्टर का लगना तो बोला, दवाखाना बंद करके 6 महीने लगाना मुश्किल है कि नहीं? उन्होंने जो बात कही जरा ध्यान से सुनो, बोले हमारे दोनों के अलग अलग दवाखाने थे, किसी वो भी 20,000 रुपये कमाता था, ये भी 20,000 रुपये कमाता था महीने। इन्होंने आपस में तय किया कि अपने दोनों का दवाखाना एक कर देंगे और जो मिलेगा उसको आधा आधा तकसीम कर देंगे। तो मेरे जहन में तो होगा कि भाई एक दवाखाने में 20,000 मिलते हैं, अगर एक बंद करके दूसरा चालू किया तो 20 के दोनों के हिस्से में कितने कितने आएंगे?
तो मैंने फिर भी पूछा कि डॉक्टर साहब जब तुमने दो दवा खाने का एक कर दिया तो दोनों के हिस्से में कितने आ रहे। मेरे जहन में क्या था, अरे बोलो ना, तुम तो दिनेश बगदादी हो, तुम्हारे जहनों में तो 20 होगा, लेकिन मेरे जहन में 10 था। तो वो डॉक्टर साहब ने कहा हम दोनों को इसी एक दवा खाने से 20,000 रुपए मिलते। फिर कहने लगे वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, रूए जमीन के जानदार की रोजी का मालिक कौन है। फिर मैंने यूं कहा कि डॉक्टर साहब चलो 20,000 रुपए तुम्हारे मुकद्दर के मिले, लेकिन जब तुम 6 महीने दवाखाना बंद करके चले जाते हो तो तुम्हारे पेशेंट जो दर्दी होंगे वो तुमको बददुआएं देंगे, इसलिए कि डॉक्टर, बाल काटने वाला हजाम और धोबी, ये तो हमेशा सबका एक ही होता है ना। अरे बोलो, किसी और से बाल कटाना अच्छा लगता है, ये होता है कि नहीं? ये हमारा फैमिली डॉक्टर है। अगर कोई बच्चा बीमार हो गया और तुम जमातों में हो तो वो क्या करेगा, भाई यार डॉक्टर साहब जी देखो ना, हमारे फैमिली डॉक्टर होकर भी चले। अरे बोलो, बद्दुआ देगा कि नहीं? तो मैंने अपने जहन से कि डॉक्टर साहब तुमको तो बद्दुआएं ज्यादा मिलेगी, वो कहने लगे बद्दुआएं नहीं मिलती बल्कि दुआएं मिलती। अरे कभी होगा, मैं अपने बच्चों को लेकर गया डॉक्टर के पास तो डॉक्टर नहीं है, और मेरे को किसी और जगह जाना पड़ा तो बोलो दुआएं मिलेगी कि बद्दुआएं मिलेगी। कहने लगे मौलाना तुम तो उल्टा ही सोचते हो। अच्छा चलो, सीधी सोच क्या है? बोले जब हम अल्लाह के रास्ते में जाते हैं तो मेरे पेशेंट बीमार नहीं पड़ते। अब जब बीमार नहीं होंगे, अब मैं आऊंगा तो चूंकि मेरी मुकद्दर की रोजी होगी, वो बीमार होंगे और मैं इनसे पैसे लूंगा। जब मैं अल्लाह के रास्ते में जाता हूं तो मेरे पेशेंट दर्दी बीमार नहीं पड़ते, तो वो दुआएं मांगते हैं, अल्लाह पाक डॉक्टर को बजाय 6 महीने के 12 महीने की तौफीक अता फरमाए। ये निजाम है। तो बोलो बदुआएं देते कि दुआएं देते? हमारे ये 2.5 घंटे अगर हमने पाबंदी के साथ लगा दिए तो अल्लाह पाक हमारे जो काम कारोबार आराम दुनिया भर के, अल्लाह पाक 21.5 घंटे में पूरे कर देंगे। लेकिन कब करेंगे? खाली उंगली उठाए तो हो गया, खाली पर्चे में लिख दिया तो हो गया? नहीं, अल्लाह पाक ने कुरान पाक के अंदर फरमाया वफूर नहीं काम जाने लुगरी मगनून وَلَحْمِ طَيْرٍ مِمَّا يَشْتَهُونَ وَحُورٌ عِينٌ كَأَمْثَالِ اللُّؤْلُؤِ الْمَكْنُونِ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ। ये बदला है उन लोगों का जो दुनिया में अमल करके लाए, बातें करके नहीं आए, उंगली उठाकर उन्होंने खाली लिखकर इंशाअल्लाह, बल्कि क्या करके आए, अमल करके लाए। तो नियत करो इंशाल्लाह 2.5 घंटे का भी हम सब अब आज से अमल करेंगे। कौन कौन करेगा? पक्की बात, अल्लाह कबूल फरमा। तीसरा, ये हमारे दो अमल हो गए, ये हमारी ईमानी और रूहानी की तरक्की के असबाब है। तीसरा अमल मस्जिद की और घर की ताली, मस्जिद की और घर की बोलो ताली। पाबंदी के साथ ये जितनी दीनदारी नजर आती है, हमारे एक साथी कहने लगा मौलाना फजाइल आमाल के ने तो बहुत एहसान किया, हम तो एहतिकाफ वाले भी किराए से लाते थे। रमजान के आखिरी अशरे में हमारे गांव का और हमारे महल्ले का कोई आदमी नहीं बैठता था, हम बाहर से लाते थे तुमको 5,000 रुपए देंगे, हमारे मस्जिद में एहतिकाफ करो, इसलिए कि फर्ज किफायत के दर्जे में सुन्नत मौक्का है। अगर कोई पूरी बस्ती में से कोई आदमी एहतिकाफ नहीं करेगा तो पूरी बस्ती गुनेगार हो। बोले तुम तो तरावी के हाफिज बाहर से लाते थे, हम तो एहतिकाफ वाले बाहर से लाते थे, लेकिन फजाइल आमाल की बरकत से आज हमारी मस्जिद में 125 एहतिकाफ करने वाले बैठते हैं। ये तालीम की बरकत है। हमारा एक साथी कहने लगा, हम लोग बांग्लादेश के अंदर में, चलो मौलाना एक बुजुर्ग से मुलाकात करा। मैंने कहा चलो, इसलिए कि तालीम में ये हदीस है
कि जो आदमी 40 दिन 200 नमाजें तकबीर-ए-उला के साथ पढ़ेगा, अल्लाह उसको दो परवाने देंगे, एक जहन्नम से बरात का, दूसरा निफाक से बरी होने का। यानी जन्नती, जो जहन्नम से बरी होगा वो कहाँ जाएगा, और जो निफाक से बरी होगा वो मोमिन होगा। दुनिया का सर्टिफिकेट, वकील, डॉक्टर, इंजीनियर, 5-15 साल पढ़ो, 2-5 लाख रुपए लगाओ, फिर भी गारंटी नहीं। लेकिन यहाँ पर तो अल्लाह के नबी की जुबान मुबारक से बात निकली है कि 40 दिन तकबीर-ए-उला के साथ नमाज पढ़ेंगे, अल्लाह दो परवाने देंगे, जहन्नम से बरात का, निफाक से बरी होने। तो वो मेरे को ले गया, चलो फला बुजुर्ग की मुलाकात। जब मुलाकात करके वापस आए तो मैंने कहा ये तो 80 साल के बुजुर्ग हैं। बोले हाँ। फिर मेरे को कहने लगे इनकी खुसूसियत सुनाओ। बोले 60 साल हो गए इनकी कभी तकबीर-ए-उला फौत नहीं हुई। 60 साल हो गए एक दिन रोजा रखते, एक दिन इफ्तारी करते, और 60 साल हो गए इनकी कभी तहज्जुद की नमाज नहीं छूटी। जब आदमी तालीम के हल्के में बैठेगा तो अल्लाह पाक उसकी जिंदगी, आज भी बहुत से हमारे मस्जिदों में ऐसे साथी है कि बरसों बरस हो गए इनकी तकबीर-ए-उला फौत नहीं। हम लोग एक मरतबा एक मस्जिद में थे, पैर कटे हुए एक आदमी, एक साथी ने कहा मौलाना इनको जानते हो? हाँ। ये रोजाना नमाज में आते? बोले इससे आगे क्या जानते हो? बिल्कुल नहीं। बोले रोजाना एक कुरान पाक खत्म करते। जब आदमी तालीम के अमल में बैठेगा और फजाइल की तालीम को सुनेगा, अल्लाह पाक अमल करने का दरवाजा खोलेगा। नियत करो इंशाअल्लाह हमारी मस्जिद में जौन से वक्त में मजमा ज्यादा होगा, हम तालीम के अमल को भी करेंगे और हम सब भी बैठोगे इंशाअल्लाह। और सबसे बड़ी जो नेमत मिलेगी मैं आपको सुनाऊं, हर आदमी चाहता है कि अल्लाह पाक हमारी मगफिरत करे। कौन चाहता है जरा गाते गाओ। अल्लाह ने एक जगह अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहा अला तुहिब्बून अन यग़फिरल्लाहु लकुम, क्या अबू बकर तुम नहीं चाहते कि अल्लाह पाक तुम्हारी मगफिरत कर दे? तो जब आदमी तालीम के हल्के में और दीनी मजलिस में बैठेगा तो आखिर में ऐलान करने वाला ऐलान करेगा, ए मजलिस में बैठने वालों तुम्हारी मगफिरत कर दी गई। इससे बढ़कर क्या इनाम होगा? अगर अल्लाह ना चाहे हम गुनाह तो नहीं करेंगे, लेकिन अगर कोई गुनाह हो गया तो तालीम के हल्के में, दीनी मजलिस में, गश्तों में, जुमेरात के इज्तिमा में, ऐसी कोई दीनी मजलिस में बैठ कर अपने छोटे मोटे गुनाहों को माफ करा दो और बड़े गुनाह तोबा कर अल्लाह पाक माफ करे। तो नियत करो इंशाल्लाह आज से रोजाना मस्जिद की तालीम में बैठेंगे। कौन कौन बैठेगा? अच्छा, घर में किसकी किसके घर में तालीम होती है जरा हाथ उठाओ। ऊपर रखो नहीं, ऊपर रखो। अच्छा, हम में से कौन कौन बैठता है वो जरा हाथ उठा। देखो मोला, 50% कम हो। तालीम तो होती है लेकिन हम लोग नहीं बैठते। रखो हाथ। हजरत रहमतुल्लाह के पास एक आदमी आया, हजरत हमारी मस्जिद तो भर जाती है तालीम से, पूरी मस्जिद बैठ जाती है। हजरत ने कहा तू बैठता है? बोले मैं नहीं बैठता। बोले तेरे हक में तालीम नहीं, मस्जिद में तो हुई तालीम लेकिन तू नहीं बैठता तो तेरे। मौलाना हमारे तो घर में बरसों से तालीम होती है और मेरी बीवी तो यूं राबिया बसरिया तक पहुंचा दिया लेकिन तू बैठता है? बोले मैं नहीं बैठता। तो मेरे घर में तालीम हुई लेकिन मेरे हक में तालीम। तो नियत करो इंशाअल्लाह घर की तालीम में हम खुद भी बैठेंगे। ये जो टेंशन, मसाइल, मुश्किल शादी में, खुराफात में, बाजे मरतबा बीवी और बच्चों का ग्रुप एक हो जाता है और मियाँ खामोशी के साथ बैठ जाता है, क्या हुआ? बोले अपने अब तो चलती ही नहीं। क्यों ऐसा होगा? बोले घर की तालीम में बैठना छोड़ दिया, इनको दावत खिलाना छोड़ दिया, इनको तरकीब देना छोड़ दिया और ऐसे ही चलते रहे तो फिर ऑटोमेटिक मशीन थोड़ा है। मौलाना उमर साहब रहमतुल्लाह भी फरमाया करते थे जिन घरों में बेदीनी दाखिल होती है उन सुराखों को तालीम का अमल करके बंद कर दो, अल्लाह पाक तुम्हारी घर की बेदीनी को खत्म कर दे। आज जितने प्रॉब्लम, जितने टेंशन, जितने मसाइल और जितने ज्यादा दौड़ना पड़ता है,
और क्या करे, बच्चे नहीं मानते, क्या करे रिश्तेदार को, अरे भाई क्या करे शादी, पता नहीं क्या क्या, ये तमाम बातें दोस्तों बुजुर्गों हमारे घर के तालीम की अहमियत न होने की वजह से और हमारी अपनी जाति शिरकत न होने की वजह से, वरना सहाबाए किराम की जिंदगियों में छोटे छोटे बच्चों को अल्लाह के दीन के रास्ते में शहीद होने की तमन्ना होती है। और घर के मस्तरात अपने शोहर को कह रही है, क्या मतलब तुम अल्लाह के रास्ते में नहीं जाते, हालांकि पैर कटा हुआ है, और जब अल्लाह के रास्ते में गए हैं और शहीद हो गए और इनकी लाश को जब मदीना की तरफ लाने लगे तो ये आगे नहीं बढ़ रही, क्या बात है, बोले हमारे शोहर ये दुआ करके गए थे, ऐ अल्लाह अब मेरे को घर की तरफ वापस मत लौटा। एक औरत अपने चारों बेटे को अल्लाह के नाम पर शहीद करते हुए जब उसको चारों बेटे की शहादत की इत्तला मिली तो सजदे में गिरकर अल्लाह का शुक्र अदा करती है, ऐ अल्लाह जिसके लिए मैंने बच्चों को दूध पिलाया था, बड़े होकर तेरे दीन के काम लग जावे, आज अल्लाह तेरा शुक्र है कि मेरे चारों बेटों को तूने कबूल कर लिया। ये कब होगा, जब घर की तालीम का अमल होगा, तो नियत कर इंशाल्लाह घर में भी हम सब तालीम का अमल करेंगे। कौन कौन करेगा, बल्कि कौन कौन बैठेगा, वक्तन फवक्तन 6 नंबर का मुजाकरा भी करें और हफ्ते में 2 गश्त करें, कितने गश्त करेंगे, अरे बोलो, माजे मतलब आदमी 1 गश्त करके क्या कहता है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी गश्त करता हूँ, अरे भाई दो तालीम मिलाकर एक अमल, ऐसे 2 गश्त मिलाकर एक हम लोग पेशी हुई करते हैं, आगाही करते हैं कि नहीं, बोला महीने में बारिश होगा, जलजला आएगा, साइक्लोन हवा चलेगी, ये होगा वो होगा, लेकिन आज तक किसी ने उसका इलाज नहीं बतलाया। अरे बोलो बतलाया, धरती कम होगा तो इसका इलाज ये है, हमारे नबी ने बतलाया कि जिस मस्जिद में जिस गांव में जिस आबादी में 3 लाइन की जमातें मस्जिद को आबाद करने वाली मेहनत, आपस में अल्लाह के लिए मोहब्बत और अखीर रात में उठकर अल्लाह के सामने तौबा और इस्तिग़फ़ार करेंगे, अल्लाह उस बस्ती में अजाब के भेजने का इरादा करने के बावजूद इन 3 जमातों की बरकत से अल्लाह अपने अजाब को मौकूफ कर देता है। अब इससे बढ़कर क्या अजाब है कि मजबूरी आ गई, इससे बढ़कर क्या आजाद है कि सब कुछ होते हुए भी आदमी घर में बैठा है, इससे बढ़कर क्या आजाद है कि भाई बाहर, बोले नहीं नहीं बाहर निकलेंगे तो बोलो तो करेगा, अरे बोलो हम बोलो बाहर निकलेंगे तो मर जाएंगे, थोड़े दिन पहले चली थी ना हवा, ये बाहर निकलेंगे तो बोलो, अरे भाई बाहर निकलने से मरता है, अरे पूरी जिंदगी अल्लाह से होता है, अल्लाह के देर से नहीं होता, हम नहीं होता, लेकिन बातिन ने ऐसा खौफ दिला दिया कि बाहर जाएंगे तो बोलो, अब न 10 में न 3 दिन में न चिल्ले में, और अगर आपकी बात नहीं करता हमारे मन की बात करता हूँ, भाई इनको अगर कलकत्ता का रुख मिला, बोले नहीं नहीं हमेशा बदल दो, गुजरात के बाहर मिल जाएंगे, क्या होगा, बोले वहां तो कोरोना चलता है, तो क्या कोरोना आदमी को मार देगा, हमारे शादी कहने लगा, बोलो ना हमारे रिश्तेदार को कैंसर हो गया और डॉक्टर ने कह दिया कि ये 48 घंटे की इसकी उम्मीद है, माजे मुस्तफा डॉक्टर कह दो आप इनको अपने घर ले जाओ, अंतिम क्रिया जो भी आपको करनी है जमजम पिलाना कलमा पढ़ाना, अब ये बीमार और कैंसर का नाम सुनते ही आदमी को इसके पीछे क्या तसव्वुर होता है, बोलो तो सही, मौत, अरे यही होता है कि कैंसर का माना इसने सबको जमा किया, बेटे को रिश्तेदार को भतीजे को दामाद को, और सबको पूछने लगा, अरे भाई मेरे को क्या हो गया है, तो कोई जल्दी बोलेगा, अरे बोलो नहीं ना, इसने कहा मेरे को कैंसर हो, फिर इसने कहा कि अब मेरा क्या होने वाला है, तो कोई बोलेगा तुम मरने वाले हो, इसने कहा कि मैं मरने वाला हूं, और इसने इतना नहीं कहा बल्कि जितने बैठे थे रिश्तेदार उसको यूं कहा कि मैं भी मरने वाला हूं, तुम भी, बोलो ना तुम भी, जोर से बोलो, हम भी बोलो,
ईमान से ईमान के खिलाफ की कोई बोल न होने चाहिए। उसने यूं कहा कि अगर मैं मर गया तो तुम लोगों को यूं मत कहना कि कैंसर की वजह से मर गया। बहुत से कैंसर के बीमार तो जिंदा है, कैंसर की ताकत नहीं जो मेरे को मार सके, वो तो अल्लाह की तरफ से मुकद्दर है। तुम कहीं यूं कहना कि हमारे अब्बा को, हमारे चचा को, हमारे ताया को कैंसर हो गया था, अल्लाह की तरफ से मुकद्दर की मौत थी, कहीं से कहा तुम कैंसर का नाम लेकर कोरोना मर गए, कोरोना ने मौत दे दी, ऐसा मत कहना। बल्कि मौत और हयात का मालिक कौन है बोलो? आपने कभी देखा सिग्नल, ये होता है सिग्नल, जब ग्रीन होता है तो हर आदमी क्या चाहता है? मैं जल्दी से अपनी गाड़ी को भगा। अरे बोलो यही है। एक आदमी कहने लगा मौलाना दो फरिश्तों का मुकाबला बराबर होता है। मैं क्या कौन से दो फरिश्ते? बोले एक तो रोजी का फरिश्ता और एक मौत का फरिश्ता। रोजी का फरिश्ता आगे है और मौत का फरिश्ता ये कई मरतबा कोशिश करता है कि मैं आगे निकल जाऊं रोजी के फरिश्ते से, लेकिन रोजी वाला उसको आगे नहीं आने देता। जिस दिन उसका दाना पूरा हो गया, पानी का बूंद पूरा हो गया, उस दिन वो फरिश्ता हटकर उसको कहता है भाई साहब अब तुम्हारी एंट्री की जाए। जब तक के रोजी का एक दाना होगा बोलो, मौत का फरिश्ता आगे नहीं बढ़ेगा। इजा जा आदन हूँ ला यस्ताखिरू नसा आता हूँ वला यस्ताखिमून। जब अल्लाह पाक की तरफ से मुकद्दर होती है तो एक सेकंड भी आगे पीछे नहीं होगा। अब पूरी दुनिया में जाकर लोगों का खौफ दूर कराना है, और बातिल बातिल में तो ये तय किया है कि हम लोगों के ईमान को खराब करें, लेकिन अल्लाह पाक का वादा है जा अल हक व ज़हक अल बातिल। जब दुनिया में हक आएगा अल्लाह बातिल को ख़त्म करेगा, और बातिल तो ख़त्म होने के लिए ही है। तो नियत करो इंशाल्लाह पूरी दुनिया में जाके हक की आवाज़ करेंगे, और पूरी दुनिया में जाके अल्लाह का तारुफ कराएंगे। हम मुतासर नहीं होंगे, अगर मुकद्दर की मौत होगी तो मरेंगे, लेकिन इतनी आसान नहीं है। हमारे हजरत अब्दुल वहाब साहब पड़ोस के थे, एक इलाके में फसाद हुआ और जमात का रुख माते हुआ, तो जमात ने आकर यूँ कहा हाजी साहब आप हमारा रुख बदल दो, वहाँ तो फसादात हो रहे और हम तो मर जाएंगे, शहीद हो जाएंगे। हाजी साहब कहने लगे इतना आसान नहीं है और इतने ऊंचे अमल तुम्हारा नहीं है कि अल्लाह के रास्ते में तुमको शहादत मिले, इतना आसान तो वो तो खुशकिस्मत होता है कि जिसको अल्लाह के रास्ते की मौत मिलती है, और जिसको अल्लाह के रास्ते की मौत मिली उससे बढ़कर दुनिया में कोई शहादत नहीं। तो नियत करो इंशाल्लाह दोनों गश्त पाबंदी के साथ करेंगे, करोगे इंशाल्लाह। दूसरा गश्त जो करना है वो हमारी ऐसी बस्ती में जहाँ मुसलमानों की आबादी है, पोस्ट इलाका है, पोस्ट एरिया है, लोग कहते हैं, लेकिन आमाले दावत से खाली है, तालीम से, नमाज से, मशवरे से, गश्त से, तो वो बोलो पोस्ट हुआ कि बेकोर हुआ? अरे बोलो ना यार, लोग कहते हैं ये तो पोस्ट इलाका है, मौलाना एक एक बार जमीन के इतने लाख। अरे भाई आमाले दावत नहीं है तो वो तो बंजर बस्ती है, और जहाँ आमाले दावत है चाहे झुपड़पट्टी क्यों ना हो लेकिन वो आबाद बस्ती है। तो दूसरा गश्त वहाँ जाकर करेंगे, तो नियत करो दूसरा भी हम सब गश्त करेंगे। कौन कौन दूसरा गश्त करेगा? और आखिरी अमल महीने के तीन दिन पाबंदी के साथ हम सब लगाएंगे। कितने दिन लगाएंगे? औरों के लिए तो महीना 30 दिन का, हमारे लिए महीना कितने दिन का? 27। किसके किसके लिए महीना 27 दिन लग रहा? हाथ उठाऊ इसका माने ये लोग निकलेंगे, और पाबंदी के साथ निकलेंगे, और हफ्ते के टाइम के साथ निकलेंगे। हमारे हजरत रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे दो पुराने 27 दिन मेहनत करके अपनी जमात को खुद बना लो। नए नए आदमी को लाने मैंने आपको सुनाया वो जैन आबिदीन का किस्सा, सुनाकर 6500 उसको 100 तक दिया है, 1500 रुपये की एक की रोटी दी तो 65 कीट के कितने रुपए होंगे? 1,00,000। और उसको पहुंचा दिया जैन का, इसलिए कि उम्मत में इतनी इस्तेदाद हो
हम नए नए साथियों पर मेहनत करके, दो पुराने 27 दिन मेहनत करके नए नए साथियों पर अल्लाह के रास्ते में 3 दिन लगा। हजरत जी को पूछा कभी कितनी दूर जाना चाहिए, कहा कि कोई अमल मुतासिर ना हो। इसका माना रोजाना 10 से 12 तालीम होती। अगर हमारी जमात का 1.5 घंटे का रास्ता है तो हमको कितने बजे निकलना चाहिए? 10 से 12 की तालीम है, उसी में खुसूसी मुलाकात, जैसे मौलाना ने सुबह में समझाया, और 1.5 घंटे का रास्ता है तो हमको कितने दिन कितने बजे निकलना चाहिए? बोलो ना, 8 बजे। कितने बजे? 1.5 घंटे में 9:30 बजे पहुंच जाएंगे, और जरूरत से फारिग हो गए और तहलीतुल वजू तहलीतुल मस्जिद की नमाज पढ़ने का मांगे, 10 बजे तालीम का शुरू हो गई। लेकिन हम क्या करते हैं? अरे बोलो, चलो वो मैं नहीं पूछता, वो अपना पर्दा कर, लेकिन नियत करो इंशाअल्लाह जल्दी से जल्दी 3 दिन का जमात बनाकर अल्लाह के रास्ते में जाएंगे। अच्छा, रवानगी के बाद आज सुबह में कितने घंटे सुनी है भाई? सवा तो 2.5 घंटे सुनी, और हम लोग रवानगी कितनी देर करते हैं? नियत करो इंशाअल्लाह, इसलिए कि अक्सर मजमा 3 दिन के रास्ते से तबलीग में दाखिल होता है। अब आपने 15-20 मिनट की रवानगी की बात की तो वही उसकी जिंदगी की आदत पड़ गई कि जब पिछले 4 महीने में जाएंगे और 1-1.5 घंटा रवानगी की बात होगी और अमीर साहब कहेंगे कि 5 गश्त करने, वो कहेगा हमने तो जिंदगी में सुना ही नहीं, बोला ना 20 साल से 3 दिन लगाते, आज पहली मरतबा तुम्हारे मुंह से सुना, तो बोलो अमल करेगा। तो पहले दिन 3 दिन की जमात, किले की जमात, 4 महीने की जमात, अमल को बराबर करने हैं तो घंटा सवा घंटा हमारी रवानगी की बात होनी चाहिए। 3 आदमी उसके साथ हो, वहां जाकर पूरा हमारा अमल में लगे। अमल के 3 दिन है, अमल का चिल्ला है, अमल के 4 महीने हैं। भाई जिस इलाके में उतरे उस दिन फजर की नमाज अगर आपने पढ़ी है वहां आपको चिल्ले में 200 नमाजें और 4 महीने में 600 नमाजें और 3 दिन के अंदर 15 नमाजें पढ़नी है। सुबह शाम की तालीम 6 तालीम, सुबह शाम की तस्बीहात 6 तस्बीहात, ये हमारे 3 दिन अल्लाह की जात से उम्मीद है। अगर हमारे 3 दिन सही लग गए, आप देखोगे कि 3 दिन लगाने के बाद हमारे ईमान में, हमारी नमाज में, हमारे तकवे में, हमारे तहारत में, हमारे पहले सबके बैठने में, माँ बाप की इताअत में इंशाअल्लाह तरक्की हो। तो नियत करो पाबंदी के साथ 3 दिन लगाएंगे। एक आदमी 30 दिन कमा है, दुकान मुलाजमत खेल मजदूरी जो भी, बोलो उसको कितने दिन की रोजी मिलेगी? 30 दिन मेहनत करे तो, अरे बोलो ना, और एक आदमी 3 दिन अल्लाह के रास्ते में जावे और 27 दिन मेहनत करे, दुकान मुलाजमत फेंक करे, उसको कितने दिन की रोजी मिलेगी? अरे बोलो, 30 के 27 30, कितनी? 1 दिन 6, एक आदमी 6 दिन अल्लाह के रास्ते में जावे और 24 दिन कमावे, रोजी कितने दिन की मिलेगी? एक आदमी 20 दिन अल्लाह के रास्ते में जावे और 10 दिन मेहनत करे, बोलो रोजी कितने दिन की मिलेगी? 20। और नीचे उतरू, अरे बोलो, एक आदमी कहने लगा मौलाना मेरे को तो 3 दिन में पूरे साल की रोजी मिल जाती, अरे भाई ये तो बहुत अच्छी बात है। मैंने कहा कहने वाले, उसने कहा तुम अगर मजमे को कहो और मजमा 4-4 महीने की नियत करे तो मैं आपको कहूंगा आप मजमे को कहना। तो मैंने भी वादा कर लिया कि अच्छा मजमा जो भी कहेगा तो हम 4 महीने लगाएंगे, मैं उसको बात करूंगा। तो तुम लोगों को मैं कहूं 3 दिन में पूरे साल की रोजी, लेकिन कब कहूंगा? जबकि तुम नियत करो कि 4-4 महीने लगाओगे इंशाल्लाह। अरे लगाओगे? मैंने कहा भाई बता देने यार 3 दिन। बोले मैं तो चमड़े का कारोबार करता हूँ और ईद के 3 दिन में मैं चमड़ा बेचता हूँ, अल्लाह पाक पूरे साल की रोजी दे देता है। अरे बोलो अल्लाह काजी ने मुझुला है कि नहीं? तो अगर हम 3 दिन अल्लाह के रास्ते में जाए और 27 दिन कारोबार करेंगे, अल्लाह पाक 30 दिन की रोजी देगा। दोनों हाथ में लड्डू आ गए कि नहीं?
तीन दिन भी हो गए और 30 दिन की रोजी भी मिल गई, तो नियत करो महीने के तालियन, हफ्ते के तालियन के साथ हर महीने 3 दिन हम सब लगाओगे इंशाल्लाह। कौन कौन नियत करता है 3 दिन लगाएंगे, अल्लाह हम सबको कबूल करे। अब ये तमाम चीजें कि भाई 2.5 घंटे भी लगाएंगे, घर मस्जिद की तालीम भी महीने के 3 दिन, लेकिन ये कब होगा, जबकि तौफीक अल्लाह की तरफ से मिलेगी। अगर तौफीक ना मिली तो आदमी अल्लाह का नाम भी नहीं ले सकता। अच्छा, अल्लाह की तौफीक के लिए हम अल्लाह के सामने अपनी मोहताजगी बता रहे, क्या बता रहे, अरे बोलो तेरे अमलों का मोहताज। तो एक बात मैं आपको 5-7 मिनट की मोहताजगी, अभी मैं आपको हर हल्का और हल्की की मस्जिद के अतबार से बिठाऊंगा। आप जो आए हो मेरे 2.5 घंटे कब लगेंगे, मेरी मस्जिद की तालीम तो उठाइए नहीं, घर की तालीम कब होगी जो, और मेरा महीने का 3 दिन का हफ्ता कौन है। आप ये 3 बातें लिख करके फिर अपनी जरूरियात के लिए जाना। सब बैठोगे इंशाल्लाह 7-8 मिनट में इंशाल्लाह, ये अल्लाह के सामने मोहताजगी। अल्लाह मैंने नियत की, मैंने 1.5 घंटा बयान भी सुना और हर मौके पर मैंने पक्की नियत की, अल्लाह अब तक तू तौफीक का दरवाजा खोले, मैं उसके लिए 7-8 मिनट और लगाऊंगा और मैं लिख कर दूंगा, फिर आप अपनी मस्जिद में सबको जमा करना और उन लोगों से नियत कराना, ऐसे सिलसिला हमारा बन जाए। तो सब बैठोगे इंशाल्लाह, कौन कौन उठेगा, अल्लाह का करम है। अहमदाबाद के मजमे पर मेरे को फखर है, मास्टर साहब मास्टर को फखर होके नहीं हुए, मेरे को फखर है। इंशाल्लाह ये सब मजमा बैठ कर अपना नाम निकल जाएगा, ठीक है इंशाल्लाह। पहले आपको हल्के भाई उठाएंगे, फिर आप अपनी मस्जिद के लिबास से, फिर आप जो आए हो आप अपना नाम लिखा देना, ये मेरे 2.5 घंटे सुबह फजर से जोहर से और मेरी घर की तारीख और मेरे महीने के 3 दिन, ठीक है इंशाल्लाह। तो माशाल्लाह मौलाना साहब ने जो पूरी बात बताई है, अब हमारे जिम्मे इस पर अज़्म करना है और उसको एहतमाम से